नव ग्रहों में प्रमुख श्री सूर्य देव की शांति के पांच अचूक उपाय। स्नान द्वारा उपाय। जब गोचर में सूर्य अनिष्ट कारक हो तो व्यक्ति को स्नान करते समय जल में खसखस या लाल फूल या केसर डालकर स्नान करना शुभ रहता है। खसखस, लाल फूल या केसर, ये सभी वस्तुएं सूर्य की कारक वस्तुएं हैं तथा सूर्य के उपाय करने पर अन्य अनिष्टों से बचाव करने के साथ साथ व्यक्ति में रोगों से लड़ने की शक्ति का विकास होता है। सूर्य की वस्तुओं का दान। सूर्य की वस्तुओं से स्नान करने के अतिरिक्त सूर्य की वस्तुओं का दान करने से भी सूर्य के अनिष्ट से बचा जा सकता है। सूर्य की दान देने वाली वस्तुओं में तांबा, गुड़, गेहूं, मसूर दाल दान की जा सकती है। यह दान प्रत्येक रविवार या सूर्य संक्रांति के दिन किया जा सकता है। मंत्र जाप। सूर्य के उपायों में मंत्र जाप भी किया जा सकता है। सूर्य के मंत्रों में ओम, गुणी, सूर्य आदित्य है मंत्र का जाप किया जा सकता है। इस मंत्र का जाप प्रतिदिन भी किया जा सकता है तथा प्रत्येक रविवार के दिन यह जाप करना विशेष रूप से शुभ फल देता है। सूर्य यंत्र की स्थापना। सूर्य यंत्र की स्थापना करने के लिए सबसे पहले तांबे का पात्र या भोजन पात्र पर विशेष परिस्थितियों में कागज पर ही सूर्य यंत्र का निर्माण कराया जाता है। सूर्य यंत्र के समान आकार में 9 खाने बनाए जाते हैं। इसमें निर्धारित संख्याएं लिखी जाती हैं। ऊपर के 3 खानों में 6, 1, 8 संख्याएं क्रमशः अलग अलग खानों में होना चाहिए। मध्यम खानों में 7, 5, 3 संख्याएं लिखी जाती हैं तथा अंत में लाने के खानों में 2, 9, 4 लिखा जाता है। इस यंत्र की संख्याओं की विशेषता यह है कि इसका सम किसी भी ओर से किया जाए उसका योगफल 15 ही आता है। सूर्य हवन कराना। सूर्य का मंत्र हवन में प्रयोग किया जा सकता है। हवन करने के लिए किसी जानकार पंडित की सहायता ली जा सकती है। सूर्य कुंडली के आरोग्य शक्ति या पिता के कारक ग्रह कहते हैं। जब जन्म कुंडली में सूर्य के दुष्प्रभाव प्राप्त हो रहे हैं या फिर सूर्य राहु केतु से पीड़ित हो तो सूर्य से संबंधित उपाय करना लाभकारी रहता है। विशेषकर ये उपाय सूर्य गोचर में जब शुभ लाभ फल ना दे रहा है तो इसमें कोई भी उपाय किया जा सकता है। इसके अलावा जब सूर्य गोचर में छठवें घर के स्वामी या सातवें घर के स्वामी पर अपनी दृष्टि डाल उसे पीड़ित कर रहा हो तब भी इनके उपाय करने से व्यक्ति के कष्टों में कमी आती है। बोलो जय सूर्य देव।